हेलो दोस्तों, मैं राजदीप इलेक्ट्रॉनिक के में फिर से एक बार स्वागत है। हेलो दोस्तों, ये देखिए मेरे पास एक 22 इंच की एलईडी टीवी आया है। और इसमें देखिए दोस्तों रेड इंडिकेटर भी नहीं आ रहा है। और ये मैंने एसी लाइट को लगाकर ऑन कर दिया हूँ दोस्तों। इसमें कोई लाइट भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। आइए देखते हैं इसको मॉडिफिकेशन करके इसको क्या फ़ॉल्ट हुआ है, इसको देख लेते हैं दोस्तों। इसमें इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। आपका प्यार अगर नहीं मिलेगा तो चैनल आगे नहीं जाएगा दोस्तों। आप लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें आगे से आगे। और व्हाट्सएप ग्रुप में विज़िट करने के लिए मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे आपको मॉडिफिकेशन कर इसको दिखाता हूँ दोस्तों। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों, हमने इसको मॉडिफिकेशन कर दिया है। यहाँ देखिए एक 5 वोल्ट की रेगुलेटर लगा होता है। ये जो क्या हुआ, इसमें बिजली गिरा था। बिजली गिरने के कारण ये फट गया था। यहाँ से मैंने उसको उखाड़ के फेंक दिया और यहाँ 5 वोल्ट का एक बक कन्वर्टर लगाया हुआ है। और इसमें दोस्तों और एक चीज़, साउंड भी नहीं आ रहा था टीवी में, तो मैंने ये अलग से एक जो आजकल सेटअप बॉक्स में लगा हुआ आता है पावर सप्लाई के साथ, यहाँ से मैंने कटिंग कर ली है। कटिंग करने के बाद दोस्तों देखिए, यहाँ से मैंने इसको 12 वोल्ट यहाँ से कनेक्ट किया है और जो ऑडियो RL है यहाँ से कनेक्ट किया है, ये दोनों में। ठीक है दोस्तों, आइए अभी और भी चीज़, इसका बैकलाइट भी ऑन नहीं हो रहा था तो दोस्तों हमने एक बैकलाइट की ड्राइवर भी अंदर लगा दिया है दोस्तों। इसको भी देखते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इसका बैकलाइट ड्राइवर, और इसको बढ़िया से एकदम ओके करके फिक्स कर दिया। अभी आइए देखते हैं, इसको ऑन करके देखेंगे दोस्तों हमारा टीवी ऑन हुआ कि नहीं, अभी देखते हैं हम। ठीक है, और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें दोस्तों। आपका प्यार मोहब्बत अगर नहीं मिलेगा तो दोस्तों ये वीडियो बनाने का कोई मकसद नहीं है दोस्तों। लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। ठीक है दोस्तों, और आगे से आपको अधिक से अधिक वीडियो मिलती रहेगी पैनल से संबंधित। और दोस्तों हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप है, वहाँ विज़िट करने के लिए मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं आप। वहाँ पर आपको पैनल से संबंधित हर एक जानकारी मिलती रहेगी दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अभी इसको ये देखिए दोस्तों, हमारा रेड इंडिकेटर भी आ रहा है। ठीक है दोस्तों, और ये देखिए हमने जो मॉडिफिकेशन किया है, फिर से आपको दिखाते हैं। ये बक कन्वर्टर लगा और ये साउंड ऐसे अलग से लगा दिया इसको साउंड के लिए। ठीक है, आप सुन सकते हैं, इसमें ऑडियो की आवाज़ सुन सकते हैं। अभी आपको इसको ऑन कर दिखाते हैं। ओके, ये देखिए दोस्तों, रेड इंडिकेटर हमारा ये जल रहा है। अभी हम स्टैंड बाई की से रिलीज करते हैं इसको। ये देखिए दोस्तों, हमारा सोनेक्स लिखा आ गया है, हमारा टीवी भी ऑन हो चुका है। थैंक यू दोस्तों।